हेलो गाइस, जय जगन्नाथ। तो आज आम बनैबा भोसा बड़ा। प्रथमे बिरी और चाउल को बाटिबा और सेथिरे सुजी लुण और चीनी पकाइबा और सेठी को भल भाव से घांटिबा। गैस रे कढ़ाई बसाइबा, कढ़ाई रे तेल पकाइबा और से बेटर टी को साधा सान और गोल गोल शेप दे छाणिबा। एबे आम भोसा बड़ा रेडी। लाइक एंड सब्सक्राइब करने को भूलिबे नहीं।